इस स्पाइडर ने गलती से इस वास्प के इलाके में अपना डेरा जमा लिया है। फिर क्या शुरू हो गया इन दोनों के बीच में एक भयानक युद्ध। लेकिन इन दोनों की लड़ाई में ज्यादातर पल्ला वास्प का भारी रहता है। लेकिन ये स्पाइडर एक बार फिर कोशिश करता है और उसके बाद एक बार फिर से ये स्पाइडर मुंह की खाता है, क्योंकि इस स्पाइडर के मुकाबले में इस वास्प के पास ज्यादा जहरीला जहर होता है। अब इस स्पाइडर के पास एक ही रास्ता बचा है, अपनी जान बचाकर भागना। ये है गोल्डन व्हील स्पाइडर और ये ढलानों पर कुछ इसी तरह से भागती है। ये अपने सारे पैरों को सिकोड़कर एक व्हील जैसा शेप बनाती है और ढलान पर लुढ़कती हुई भाग जाती है। पर जैसे ही इसे लगता है ये सेफ है, तभी कहीं और से हमला होता है और ये इस चिपकली का शिकार बन जाती है। अब सब्सक्राइब बटन को भी शिकार बना